स्टेनलेस स्टील बनावट, सीढ़ियाँ, पलंग, बिस्तर, सोफा सेट, खाट, घोड़े, खिड़की के फ्रेम, दरवाजे, खाट, दानपेटी और मंदिरों, मस्जिदों, घरों और डेयरी से संबंधित सभी स्टील के काम किए जाएंगे। यहाँ भुगतान के लिए सभी प्रकार के क्रेडिट और डेबिट कार्ड स्वीकार किए जाते हैं। संपर्क एवं पता: जय भवानी स्टील फर्नीचर, वडगाम, जगदीश भाई हेच, बारोट। मोबाइल नंबर 9429134903। मुंह और तहसील वडगाम, जिला बनासकांठा, पिन नंबर 385410। We are making steel materials like railing, stair, bed, sofa set, cot, cradle, donation box, door and window frame, window grill, door, window, dairy, house, temple, mosque related, all steel work. All types of debit card and credit card accepted here for payment. Address and contact: Jai Bhavani Steel Furniture, Vadgam, Jagdish Bhai H, Barot. Mobile 9429134903. At and post Anta, Vadgam. Dist, Banaskantha. Pin no 385421. स्टेनलेस स्टील मैन्युफैक्चर, सीढ़ी, कठेड़ा, पलंग, सोफा